ये देखें जी, Corolla 12 मॉडल की हमने ब्रेक सर्विस खोल ली है। खैर से इसमें सिस्टम क्या होता है कि 2 पिनें होती हैं, ऊपर वाली डिफरेंट होती है, नीचे वाली डिफरेंट होती है, लेकिन एक उस्ताद की कारीगरी। दिखाओ यार ज़रा जल्दी से, खोल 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 खोल, निकालना पिन ज़रा। ये पिन नीचे की तरफ लगी होती है। बच्चों को भी पता होता है कि यार ये नीचे होती है। अभी मेरे बच्चों ने पकड़ा है फाड़ के, यार साजी ये जो है ना, नीचे वाली पिन ऊपर लगी हुई है, जबकि ये ऊपर वाली जो पिन होती है वो सरकार नीचे आई हुई थी। ये इस पर कोई रिंग नहीं होता, कोई जॉइन नहीं होता, कोई किट नहीं होती, और ये जो है ना नीचे ठोकी हुई है, जबकि ये होती ऊपर की। अभी हम इसको साफ़ सूफ करके ग्रीस श्रीस लगा के फिट करेंगे इंशाल्लाह। तो ये टिप हो गई बेहतरीन किस्म की मेरे मैकेनिक भाइयों के लिए कि भाई ये जो जिसमें कट नहीं होता, जिसमें रिंग नहीं होते, ये पिन ऊपर की होती है मेरी जान, नीचे की जो होगी ना उसके अंदर ये कट्स होंगे, और इनके अंदर हमें रबड़ लगाना, रिंग लगाना बहुत ज़रूरी है।